आज का टॉपिक है फास्टिंग इम्यूनिटी थ्रू डाइट. ओके, सो वी ऑल आर फेमिलियर टू दैट टर्म इम्यूनिटी. आजकल देख लीजिएगा एक साल से दैट इम्यूनिटी वर्ड इज वेरी फेमिलियर टू अस. सो वी हैव टू ईट सम इम्यूनिटी रिच फूड्स, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये करना चाहिए. लाइक वाइज वी आर गेटिंग ए लॉट्स ऑफ मैसेज फ्रॉम सोशल मीडियाज एंड ऑल्स. सो टूडे आई एम जस्ट गोइंग टू ब्रीफ अबाउट द इम्यूनिटी. उसके अंदर वी विल डिस्कस अबाउट इम्यून सिस्टम. What is immune system, type of immune system, and the role of nutrition to enhance immune system, and the jo things that will impair nutrition immunity activities, and the importance of sleep, importance of exercise, and finally the 5 thumb rules to boost your immune system and immunity. So that we are going to discuss today. So first, the thing is, what is immune system? An immune system is a system of biological structures and process within an organism that protect from diseases. So, जितनी भी बाहर से जो भी infection है, कुछ भी virus attack है, bacterial attack है, वो कुछ भी बाहर से हमारे body के अंदर enter होने की वजह से we will get prone to more diseases, right? So, वो prevent करने के लिए हमारा body के अंदर एक system बना हुआ होती है to prevent that particular attack of foreign particles. So, वो system के अंदर it includes thymus, T cells, B cells, bone marrow, spleen. Likewise, हमारा different cells, some organs are included in immune system. That's about the immune system. So, and next coming to the type of immune system. सो हमारे बॉडी में टू टाइप ऑफ इम्यून सिस्टम होती है, इम्यूनिटी होती है. सो फर्स्ट इज इननेट इम्यूनिटी एंड सेकेंड इज एक्वायर्ड इम्यूनिटी. सो इननेट मीन्स वॉट? इननेट वी आर बॉर्न विथ दैट टाइप ऑफ इम्यूनिटी. फॉर एग्जाम्पल हमारा जो बॉडी के अंदर जो ऑर्गेन्स है, टिश्यूज है, सो इम्यून सिस्टम का सेल्स है, दैट ऑल आर कम्स अंडर इननेट इम्यूनिटी. And the second classification is acquired immunity. What is acquired immunity? So the word itself, it is saying that acquired. Acquired means we are acquiring during our lifetime. So for example, that is again divided into two, active immunity and passive immunity. Active immunity means we are getting immunity from injection, vaccination and all. And passive immunity we are getting from antibodies or any type of injection, infusions. That way we will getting passive immunity. That's the classification of immunity. So first they are divided into two, innate and active. And this active immunity is again divided into two, active immunity and passive immunity. Okay, so next hum discuss karenge the importance of diet in immunity. So hamara jo immune system hai, that need energy for good living. Okay, so hamara immune system ka proper functioning ke liye energy chahiye. That we will get only from the diet what we are eating. Okay, so jo hamara jo bhi jitni bhi carbohydrate liya, protein liya, that's all are converted to energy. That will help for the proper functioning of our immune system. That's why diet play an important role in maintaining a good immune function. So diet kaise lena chahiye? So diet ke andar acche se antioxidants, acche nutrients include karna zaruri hai to proper functioning of our immune system. Uske andar kuch items hai which will directly and which will helps very very helpful to increase our immune function is some kind of fruits, fresh fruits and vegetable will help, and food rich in omega-3 fatty acid will help, and also probiotics. So we all know that probiotics, it's a fermented product. It for example yogurt, curd, that all are comes under probiotics. Jo hamara gut ke andar jo bacteria hai, healthy bacteria hai, uska healthy bacteria matlab wo safest zone mein rakhne ke liye probiotic will help. Okay, so that's why probiotic play an important role in immunity. And also one more thing, hamare body ke andar kahan se इन्फेक्शन जल्दी होने की चांसेस कौन सा रूट थ्रू होती है? हमारा माउथ थ्रू होती है. व्हाट वी आर ईटिंग, इफ देयर आर एनी कंटामिनेटेड फूड वी आर ईटिंग, इट विल अफेक्ट अवर इंटेस्टाइन. सो देयर इज अ डायरेक्ट लिंक बिटवीन व्हाट वी आर ईटिंग एंड द गट हेल्थ. सो दैट्स व्हाई हियर प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल
that this yogurt is have a yogurt or probiotic type foods have a very important role in enhancing our immune system. And also some kinds of trans fats, saturated fatty acids, all can cause imbalance in our immune system. Okay, so summarize it. So we want to eat a well balanced diet, which include fruits, healthy vegetables, yogurts, and all that will increase our immune capacity. Okay, so that's about the nutrition part. So then we will discuss about one by one. So we will the importance of macro and micronutrients in enhancing our immune system. So macronutrients means which we needed in large quantity. For example, carbohydrate, fat, protein. This all are comes under macronutrients that we need in large quantity. So first I'm discussing carbohydrates. So carbohydrates is simple form of energy. So our body function ke liye, so we need energy. Okay, as I said. So energy ke liye the first ऑप्शन ये है कार्बोहाइड्रेट है सो गुड क्वालिटी कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए टू मेंटेन ए गुड इम्यून फंक्शन एंड हियर वी हैव टू फोकस ऑन द इफ अ पर्सन इज डायबिटिक व्हेन कुछ भी शुगर की इश्यूज है लॉन्ग टाइम शुगर की प्रॉब्लम है सो देन वी शुड मेंटेन द कार्बोहाइड्रेट इंडेक्स टू मेंटेन द शुगर लेवल एंड ऑल्सो हाई ब्लड शुगर हैव ए डायरेक्ट लिंक विद इम्यून फंक्शन If the sugar level is high, the cortisol एक हार्मोन है वो बॉडी के अंदर सेक्रेशन इंक्रीज होता है उसकी वजह से इम्यून फंक्शन विल इम्पैक्ट ओके एंड द नेक्स्ट थिंग न्यूट्रोफिल इट्स अ डेड सेल सो एक्सेस इनटेक ऑफ स्वीट एंड शुगरी आइटम इज ऑल्सो रिड्यूस द एक्शन ऑफ न्यूट्रोफिल अबाउट 50% सो इन फैक्ट वी हैव टू टेक कार्बोहाइड्रेट We should have a good quality carbohydrate. We can take that, but try to avoid bad carbohydrates. But what is comes under bad carbohydrates? It comes like pastries, sodas, and refined flours, maida, and white breads. That's all that comes under bad carbohydrates. So try to avoid bad carbohydrate from the diet and include bold. Cereals, whole grains, starchy vegetables like potatoes and all, beans, lentils, that all are rich in good carbohydrate that we can include in our diet. That's all about carbohydrates. And next about the protein and the relation between the immunity. So protein make enzymes, immunoglobulins, which help the immune cells kill germs, virus, bacteria, etc. And also good intake of protein will help the intestinal tract health and immune health. So if a person is deficient in protein, so we can see that if the T lymphocyte, it is a part of immune system. So our body mein protein intake kam hai, protein deficient hai. So T lymphocyte ka deficiency hone ki chances hoti hai. So thereby our jo immune system ki function bhi slow ho sakta hai. And also our jo skin hai, mucus membrane hai, wo patle hone ki bhi chances hoti hai protein deficiency ki wajah se. So even if the mucus membrane and skin will brittle, there is more susceptible to get infection. That's about the protein. Now we discussed about the macronutrients like carbohydrate and protein. Next, we are going to discuss about the micronutrients that boost immunity. So some vitamins and minerals which helps to boost immunity. So इसमें first आता है vitamin C. We all are familiar with vitamin C. It is an antioxidant which will helps to prevent disease from our body. And prevent infection from our body. So, vitamin C boosts antibodies in our body as well as white blood cell activity. So, white blood cell is a part of immune system. So, ये जो vitamin C का intake की वजह से we can increase the activity of white blood cells and also it acts as an antioxidant. So, जो भी जितनी भी बाहर से जो infections आ जाते That also helps to prevent that type of particular infection from outside. So some sources of vitamin C are amla, Indian gooseberries. That's an excellent source of vitamin C. And next is broccoli and citrus fruits like oranges or lemon. That all are comes under rich source of vitamin C. And broccoli is a source. Tomato is a source.
and strawberry is a source, and blackberry is a source. So these all are vitamin C rich fruits and vegetables. Try to include at least one portion of any vitamin C in your diet. Okay. So next is the role of vitamin B2, riboflavin, in boosting immunity. A diet rich in vitamin B2 helps our body to break down and use the carbohydrate, fat, protein in our diet. Okay, so jo like I said, jo hamara immune function ke liye proper energy chahiye. So jo vitamin B2 ka function kya hai, hamara jo body mein jo carbohydrate, protein, fat ka metabolism increase karta hai. So we will get more energy for the activity of our body systems and body function. Okay, so some natural examples of vitamin B's are like nuts we can take, and some green leafy vegetables, small fish we can take, or mushroom we can take, egg we can take, oats we can take. These all are some examples of vitamin B. Okay, so next about the vitamin E in boosting immunity. So like the same vitamin C, vitamin B have an important part in the boosting immunity. Same vitamin E also have a very, very important role in boosting immunity. So mostly vitamin D deficiency is rare in human, but still we can take some supplements or natural foods like avocado we can take, green leafy vegetable we can take, some oils like canola oil or olive oil we can take, walnuts we can take, kiwi we can take, or peppers can take, or broccoli we can take. That's all are rich sources of vitamin E. So try to include this all type of vegetables and oil in our diet to increase the amount of vitamin E in our body. Okay, so next is the role of carotenoids in boosting immunity. So beta carotene is also an antioxidant. So it will help to enhance our immune function. So some studies saying that the carotenoid rich foods will increase the T cells is a part of immune system. So try to include orange colored vegetables and fruits in your diet. So this is a simple way to include carotenoids in our diet. So orange colored, yellow colored vegetables means we can include pumpkins, and fruits we can include mangoes, and carrot we can include, or sweet potatoes we can include, or orange pepper, bell pepper we can take, or tomatoes we can take, watermelon we can take, apricot we can take. That's all are colorful, like orange colored vegetables and fruits that are rich in carotenoids. We can take it in moderate amount to enhance our immune function. Okay, so next about the role of iron in immunity. So iron and immunity are closely linked. If you don't have enough iron in your immune system, may not function normally. So when iron ki quantity body mein kam hai, so immune function will also impair. Okay, so iron is necessary for immune cell proliferation, maturation. Wo sab cheez ke liye, so iron is very important. So iron ki sources hai, when lean chicken we can add in our food, or liver, organ meats we can add in our diet, broccoli we can add, potatoes we can add, egg yolk we can add, or fortified cereals we can add, or raisins, watermelon seeds, green leafy vegetables, that all are rich in iron. So try to include iron rich food also in our diet to increase our immune capacity. Okay, so next very important mineral is zinc. Zinc play an important role in enhancing our immune health. So it is also an antioxidant. So it is also helps to raise our T cells in our body, especially in elders. Okay, so thus some examples of zinc are oysters, lean chicken, or cashew nut, watermelon seed, almonds, or milk we can take, or yogurt, pumpkin seed we can take, some lean fish we can take. That's all a rich source of zinc. Okay, so next, the final mineral is role of selenium in boosting immunity. So that is also an antioxidant mineral. It play an important role in enhancing the immune system health. So, and it will lower the oxidative stress in our body, and which reduce the inflammation and enhance immunity. So that's why we are saying it have a antioxidant property. Okay,
okay, some example of selenium are some nuts, whole wheat bread we can take, cottage cheese we can take, brown rice, sunflower seeds, mushrooms, oatmeal, spinach. These are some examples of selenium. Okay, so this all about the nutrition part. So we discuss about the macronutrients, carbohydrate, protein, and the micronutrients, importance of vitamin C, vitamin E, and vitamin B, and some minerals, selenium, zinc, okay, zinc, and iron, carotenoids in our diet to enhance the immune function. Okay, next we are going to discuss about the role of sleep in immunity. So sleep is very important to enhance our immune activity. So hamara body mein, even when we are sleeping, so sleep ke time mein immune system will release a protein called as cytokines. That's a normal process during sleeping time. So immune system will release cytokine, it's a protein. So even that protein, cytokine is necessary to defect some any infection or inflammation in our body. If our sleep will deprivation, so that production of cytokine will reduce, so thereby the chances of getting infection will be increased. So good and enough sleep is very necessary to increase our immune function and to maintain a immunity, good immunity state. Okay, so next is about the effect of smoking and alcohol on immunity. So like I said, hamara gut ki andar, intestine ki andar natural healthy microbes hai, so bacteria. So when we take alcohol, that bacterial action will impair. Okay, so and also jab intestine ki andar jitni bhi infections ho jate hai, wo jaldi blood streams through ट्रांसफर होने के भी चांसेस जल्दी हो जाते हैं ड्यू टू अल्कोहल इंटेक. सो ट्राई टू अवॉइड और ट्राई टू रिड्यूस द कंसम्पशन ऑफ अल्कोहल इंटेक, दैट विल इंपेयर अवर गट हेल्थ एंड इट विल रिड्यूस अवर इम्यून सिस्टम फंक्शन. एंड नेक्स्ट अबाउट द स्मोकिंग, सम स्टडीज सेइंग दैट वी ऑल नो दैट स्मोकिंग विल इंक्रीज अवर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस. ओके, दैट फ्री रेडिकल विल रिलीज इन अवर बॉडी वेरी इजीली. So and also it will related to some where there is a chance to increase our chronic lung disease and lung type disease, breathing difficulties. So that will suppress our immune activities. It's a simply try to avoid the smoking, so it will weaken our immune system. That about the smoking and alcohol, impact of smoking and alcohol immunity. Okay, so next is the exercise to boost immunity. एक्सरसाइज करने से क्या हो जाता है, हमारे जो लंग्स के अंदर जितनी भी बैक्टीरियाज हैं, इन्फेक्शन है, जो हमारा नॉर्मल एयर वेज थ्रू दैट विल फ्लश आउट. ओके, सो इजली जो कॉल्ड है, फ्लू है, इजली अफेक्ट नहीं होगा व्हेन यू डू प्रॉपर एक्सरसाइज. एक्सरसाइज में कुछ भी कर सकते हैं, लाइक योगा कर सकते हैं, नॉर्मल वॉकिंग कर सकते हैं, what you are like, you can do any exercise, but it should be at least 15 to 60 minutes weekly 4 to 5 times. That's a general requirement. So कुछ भी आप normal walking कर लीजिएगा, daily basis करना है तो 30 minutes का walking कर लीजिएगा, 20 to 30 minutes का walking कर लीजिएगा, weekly basis है तो 50 to 60 minutes का walking कर लीजिएगा 4 to 5 times in a week. So any exercise you need to do that will enhance our oxygen supply to our whole body, and it will helps to maintain our weight, helps to maintain our diabetic problem, BP problems and all. So exercise is a very important part to boost our immunity. Okay, so next I want to share 5 thumb rules to help our healthy immune system. Okay, the first thumb rule is one handful of nuts and seeds. Take one handful of nuts and seeds daily basis. Nuts and seeds contain vitamin E, zinc, different type of vitamins and minerals are in nuts and seeds. Uske andar aap almonds le lijiyega, walnuts le lijiyega, aur seeds mein pumpkin seeds le lijiyega, sunflower seeds le lijiyega, flax seeds le lijiyega, any form le sakte hain aap. Ek mutthi mein le lijiyega aur aap smoothie mein dal dijiyega, और ग्रेवीज में डाल दीजिएगा, ओट्स मील में डाल दीजिएगा, एनी फॉर्म सैलड्स में डाल दीजिएगा, एनी फॉर्म ट्राई टू इंक्लूड वन हैंडफुल ऑफ नट्स एंड सीड्स इन योर डाइट. दैट्स द फर्स्ट थंब रूल. एंड द सेकेंड रूल इज इंक्लूड टू सुपर फूड इन अ डे.
Superfood means it have some medicinal value to our life. So for example, turmeric, haldi, it's a medicinal value. Ginger, usme bhi medicinal value hai, infection prevent karte hain. Garlic, usme bhi medicinal value hai. Amla, mint, or some kind of sweet potatoes, some cultured vegetables, that all contain some medicinal value. So we can consider it as a superfood. So two superfood aap daily basis pe include kar lijiyega. So raat ko sone se pehle turmeric, warm turmeric milk le lijiye, that's a one superfood. When subah utke aap amla water le lijiyega, that is also considered as a superfood. Or normal ginger water pi lijiyega, that is also a superfood. So second thing is two superfoods in a day. Okay, that's the second thumb rule. The third thumb rule is 3 portions of protein in a day. Like I said, protein is deficient in Indian population. Mein protein is deficient, where most of them are protein deficient. So try to include good amount of protein from diet. So vegetarians ke liye all dairy products will be an option. Soya products we can take, tofu, soya bean that we can take, or all pulses we can take, or lentils we can take. So ये सब जो वेजिटेरियंस की ऑप्शन है. सो नॉन वेजिटेरियंस के लिए वी हैव लीन चिकन, फिश, एग वाइट वी कैन टेक. सेम दैट वेजिटेरियन सोर्सेस लाइक लो फैट डेयरी प्रोडक्ट्स, पल्सेस, लेंटिल्स, ग्रेन्स, दैट ऑल कैन टेक in daily basis. Okay, so the main thing is try to include 3 portions of protein in a day. So include for example, breakfast के अंदर आप 1 cup दूध ले लीजिएगा, और 1 cup curd ले लीजिएगा, और लंच के अंदर 1 cup दाल ले लीजिएगा, नहीं तो नॉर्मल पनीर ले लीजिएगा, सेम एज इन डिनर. सो ट्राई टू इंक्लूड 3 portions ऑफ प्रोटीन इन ए डे. सो दैट्स व्हाई वी कैन मीट अवर प्रोटीन रिक्वायरमेंट. ओके, सो दैट विल हेल्प्स टू एनहांस अवर इम्यून फंक्शन ऑल्सो. दैट्स द थर्ड थंब रूल. नेक्स्ट इज द फोर्थ थंब रूल, दैट इज 5 fruits एंड वेजिटेबल्स इन ए डे टू मीट विटामिन एंड मिनरल रिक्वायरमेंट्स. Okay, so all type of seasonal fruits, vegetables are good source of vitamins and minerals. So try to include 5 fruits and vegetables in a day. So apne breakfast ke andar apne kuch vegetable ki sabzi le liya, aur in between ki time mein ek cup ek bowl full of fruit, cut fruits le liya, aur custard bana ke le liya, smoothie bana ke le liya fruits. Theek hai, so any form we can include. That we should take at least 5 to 6 portions of vegetables and fruits in a day. Okay, and it should be fresh. And the fifth thumb rule is be hydrated. So आजकल क्या है, आजकल गर्मी अभी चल रहे, so be hydrated होना बहुत जरूरी है. Hydration is another key factor when it comes to keeping infection or germs out away. ओके, सो हमारा जो जितनी भी अच्छा पानी इंटेक है उतना फ्लश आउट हो जाते हैं जो बॉडी के अंदर जो इन्फेक्शन है, दैट विल फ्लश आउट थ्रू यूरिन. सो प्रॉपर वाटर इंटेक इज नीडेड, एटलीस्ट 8 to 10 glasses वी नीडेड डेली बेसिस. उसके अलावा यू कैन इंक्लूड लाइक फ्रेश लेमन वाटर वी कैन इंक्लूड, बटर मिल्क वी कैन इंक्लूड, और कोकोनट वाटर वी कैन इंक्लूड, टोमेटो सूप, एनी टाइप ऑफ सूप होम मेड वी कैन टेक. सो दैट ऑल आर एग्जाम्पल्स ऑफ liquids. So try to be hydrated. Okay, so let me sum up my session. So the basic thing for basic thing to boost our immunity is, first we have to maintain a balanced diet plan. It should contain good amount of protein, good amount of fiber from vegetables, good amount of fruits, and acha fluid intake hona chahiye. Second thing, acche se hydrate karna hai. And the third thing, exercise hona jaruri hai. Adequate sleep होना जरूरी है, vaccinate, proper vaccination भी करना जरूरी है, and stress free होना जरूरी है, and try to avoid alcohol, tobacco, and all type of habits. Try to avoid it, and practice yoga or meditation. That is also a mind relaxation step that also you can do, and make control on diabetic and blood pressure. If you are diabetic, control the parameters like sugar control mein rakhna, BP control mein rakhna bahut zaruri hai. That's all about the topics like immunity. So we discuss about the immunity, what type of immunity, and the micronutrients and immunity, and some factors will affect in lower immune function like sleep, and effect of alcohol and smoking in immunity. So, and 5 thumb rules we discussed.
That's all about today. If you have any question, I'm open for the question. You can ask one by one. Benuja, Benuja, एक चीज बताइए कि how do you measure your immunity system? See, if a person is more prone to disease, अब जल्दी जल्दी कुछ cold हो जाते हैं, जल्दी जल्दी बीमार पड़ता है, so then we can evaluate that there is something delay in immune function. And especially in old age, elders में थोड़ा सा immune capacity is little different, it is less. So we have to compete for that. अच्छे से proper nutrition, diet, proper rest, वो सब मिला के एक लाइफ स्टाइल बनाना जरूरी है टू फॉर इट फॉर मेंटेन ए प्रॉपर इम्यून फंक्शन. ओके थैंक यू. कुछ सप्लीमेंट लेना चाहिए क्या? सप्लीमेंट इन सेंस व्हाट यू आर सेइंग, प्रोटीन सप्लीमेंट और विटामिन सप्लीमेंट. विटामिन सप्लीमेंट, विटामिन सप्लीमेंट ऐसे हैं, उसमें कुछ स्टडीज ऐसे आ रखा है, इफ अ पर्सन इज डेफिशिएंट इन एनी विटामिन, फॉर एग्जांपल यू आर डेफिशिएंट इन विटामिन सी, देन ओनली द विटामिन सप्लीमेंट विल एक्ट ऑन ए बॉडी. आपकी जो विटामिन सी का कंटेंट बॉडी के अंदर नॉर्मल है, देन देयर इज नो इफेक्ट ऑन विटामिन सी सप्लीमेंट. दैट्स वन स्टडी इज कम ऑन. सो इफ यू आर डेफिशिएंट इन एनी टाइप ऑफ विटामिन और मिनरल, take supplement, otherwise no need, normal food we can take. Vishnuji, I want to ask one question if you permit me. Yes. What is the difference between good fat and bad fat? Fat has also, yeah, good fat and bad fat. Good fat means some saturated fat and unsaturated fat, aise do category hote hain. So unsaturated fat mein kya hai, hamara jo heart ke liye acha hote hain, do HDL कोलेस्ट्रॉल जो होती है हार्ट के लिए, मतलब कोलेस्ट्रॉल के पैरामीटर्स के अंदर, वो HDL इंक्रीज करने के लिए अनसैचुरेटेड फैटी एसिड विल हेल्प. ओके, सो ये HDL की काम बॉडी में क्या होती है, जो हमारा बाकी कोलेस्ट्रॉल जो होती है, LDL होती है, ट्राइग्लिसराइड्स होती है, टोटल कोलेस्ट्रॉल होती है, वो सब कंट्रोल करने के लिए दैट वन पर्टिकुलर HDL विल हेल्प. सो HDL की क्वांटिटी अच्छा है, सो आपकी जो बाकी सारे पैरामीटर्स विल कम कंट्रोल और कम अंडर कंट्रोल. सो उसमें भी ऑप्शंस हैं, आप सैचुरेटेड फैट लिया, सैचुरेटेड फैट हमारा कोकोनट ऑयल में भी होती है, सम काइंड ऑफ रिफाइंड ऑयल में भी सैचुरेटेड फैट होती है, एंड सम पैकेज फूड्स में सैचुरेटेड फैट्स होती हैं. सो नेचुरल जो भी है, अनरिफाइंड ऑयल्स एंड अनरिफाइंड घी, देसी घी, वो सब आप इंक्लूड कर सकते हैं फॉर अनसैचुरेटेड फैट. That we can consider as a good fact. Thank you. Welcome. I'm Rashmi speaking. Yes, excellent, yes. Excellent session you have taken. I must congratulate you. Thank you. Actually, wonderful. I'm a little nervous. This is my first session. No. You have so much of knowledge and you are so good at your communication skills are so good. Thank you so much. Thank you so much. Clear head. Is there any other question? कुछ अल्कोहल के ऊपर थोड़ा बताओ जरा कि व्हाई अल्कोहल इज कंसीडर्ड बैड फॉर. अल्कोहल क्या जी, अल्कोहल इज एसिड नेचर, राइट. उसमें कैलोरी भी अच्छे से होती है, हाई कैलोरी भी है, सो दैट हमारा जो इंटेस्टाइन में जो बैक्टीरिया होती है, दैट्स ए नेचुरल प्रोसेस. हमारा जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में नेचुरली बैक्टीरिया होते हैं फॉर आवर डाइजेशन, for our all activities of intestine. Okay, so even when you take alcohol, that bacteria function will impair. So is wajah se hamara jo body intestine ka jo function hai impair ho sakta hai, that imbalance hone ki chances hoti hai. That's why especially when we are less immune capacity, we have less immune capacity, so try to avoid alcohol intake. That's the studies are saying. Nice, thank you. कोलेस्ट्रॉल में घी का क्या रिलेशनशिप है, घी अच्छा है कि नहीं? घी ले सकते हैं जो जी, हमारा जो ऑयल का और फैट की कंजम्पशन ऐसे होना चाहिए, एक महीने में हाफ लीटर ऑफ ऑयल यू वी कैन यूज. ये घी भी फैट है और नॉर्मल ऑयल भी फैट है, वॉट एवर वी आर टेकिंग एज ए फैट दैट कंटेन फैट, राइट. सो घी में भी फैट है, ऑयल में भी फैट है, सब कुछ मिला के हाफ लीटर के ऊपर नहीं होना चाहिए फॉर वन मंथ. दैट्स अ नॉर्मल कैलकुलेशन फॉर ए हेल्दी पर्सन. उस हिसाब से आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें. नहीं, गुड फैट जो आप बोल रहे हैं, व्हाट इज गुड फैट? गुड फैट्स उसकी इज घी इज अ गुड फैट. या वी कैन टेक इन लिमिट, बिकॉज़ जो फैट के ये प्रॉपर्टी है जो होते हैं, हमारा बॉडी में फैट सोल्युबल विटामिंस भी हैं,
ओके लाइक ए हो गया विटामिन ए ओके ऐसे जो जब भी फैट सॉल्युबल विटामिन की अब्सॉर्प्शन के लिए बॉडी में फैट जरूरी है सो दैट्स That's why we needed good fat. उसमें घी आप इंक्लूड कर लीजिएगा ओलिव ऑयल इंक्लूड कर लीजिएगा और नेचुरल सोर्स नट्स में भी फैट है हमारा जो बादाम वॉलनट वो सब में फैट है वो भी एक गुड सोर्स ऑफ फैट है वी कैन कंसीडर इट एज अ गुड सोर्स ऑफ फैट ओके क्लियर है या वेलकम हेलो बेटा इज देयर एनी कंफ्यूजन देयर इज नो कंफ्यूजन व्हाटसोएवर आई थिंक यू हैव बीन एबल टू tell each and everything in very clear terms. Thank you very much. Thank you. So. आपका पहला सेशन और पहला सेशन ही आपने बहुत कमाल कर दी है. Thank you so much. उसे आज कल से मैं थोड़ा सा टेंशन में थी. This is the first session. थोड़ा सा मैं prepare मतलब daily कल से आज सुबह से मैं prepare ही कर रही हूँ. So I think कल से session थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा. बिनुजा ने मुझे ज्वाइन ही सर इसलिए करवाया क्योंकि आज बिनुजा बहुत नर्वस थी कि रश्मि जी प्लीज आज आपने मेरे साथ रहना है तो मैंने कहा नहीं मैं रहूंगी लेकिन मैं म्यूट पे रहूंगी कोई बात नहीं मेरा एक क्वेश्चन है आपसे हाई कोलेस्ट्रॉल कोई है बॉर्डर लाइन पे और उसके लिए खास कोई खाने के लिए कोई रिस्ट्रिक्शंस नंबर वन नंबर टू बॉर्डर लाइन पे शुगर हो उसके लिए क्या रिस्ट्रिक्शन है नंबर थ्री अर्थराइटिस ओल्ड एज के सारे जो फैशनेबल डिजीज हैं सारी आजकल आते हैं डिजीज अर्थराइटिस इज अ फैशनेबल डिजीज इन ओल्ड एज शुगर लेवल हाई होना इज अ फैशनेबल डिजीज सारी उम्र का खाया पिया इस वक्त ही निकलता है और कोलेस्ट्रॉल ये तीन से बचने का ये एक इस लेवल पे पहुंच जाता है जहां से थोड़ा क्रॉस कर लिया तो फिर वो बॉर्डर क्रॉस हो जाता है तो इनके लिए हम लोगों को क्या ध्यान करना चाहिए कंट्रोल करना काफी मुश्किल होता है बट स्टिल वी कैन कंट्रोल ये तो इसके लिए इवन सी हमारा जो डायबिटिक है और बीपी का प्रॉब्लम है कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम नहीं है नो आई एम सी बॉर्डर लाइन है उसके सारे बॉर्डर लेवल पे है उसके सारे डाइट के प्रिंसिपल सिमिलर होते हैं सिंपल थिंग वी हैव टू फॉलो अ बैलेंस डाइट उसमें जो लाइक आई सेड उसके अंदर अच्छा गुड क्वालिटी कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए इफ आपके ये शुगर बॉर्डर लाइन पे है सो आप जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट मत ले लीजिएगा सिंपल फॉर्म मतलब जो मैदा हो गया ठीक है व्हाइट ब्रेड हो गया एंड सिंपल शुगर जो होती है नॉर्मल शुगर ग्लूकोज फ्रूट जूसेस वो सब आप हटा दीजिएगा डाइट से दैट्स इट एंड इंक्लूड मोर वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स इन द डाइट आप और भी एक स्प्लिट करके भी ले लीजिएगा आप सुबह ले लिया और उसके बीच में भी कुछ ले लीजिएगा ऐसे दो तीन घंटे के गैप करके छोटा छोटा मील ले लीजिएगा ऐसे अपार्ट फ्रॉम दीज थ्री बेसिक मील्स ब्रेकफास्ट लंच एंड डिनर एंड इवनिंग टी वी टेक समथिंग एंड अपार्ट फ्रॉम दैट शुड यू टेक अनदर मील वी हैव फोर मील्स Yeah, 5 to 6 meals we can take. Like a small snacks in between we can take. But the problem these days because of Corona, we are unable to walk. We are unable to digest. That is the biggest problem these days. So ऐसे इसमें क्या करना है सो जो आपकी शुगर लेवल इज बॉर्डर लाइन ओके सो आपने मॉर्निंग में 3 रोटी लिया फॉर एग्जाम्पल वो कम करके आप 2 रोटी ले लीजिएगा और उसके बीच में जो नाश्ता हो गया आपकी 8 to 9 के बीच में हो गया देन ट्राई टू इंक्लूड 10 to 11 के बीच में 1 फ्रूट ले लीजिएगा दैट्स अ हेल्दी स्नैक आपकी डाइजेशन में कोई दिक्कत नहीं होगा उसमें दैट यू कैन डू और लाइकवाइज आपके लंच में लंच भी थोड़ा हल्का कर लीजिएगा जो राइस लिया वो भी काम कर लीजिएगा रोटी लिया वो भी काम कर लीजिएगा उसके साथ में अच्छे से वेजिटेबल्स ले लीजिएगा लाइकवाइज स्प्लिट ईच एंड एवरी मील एक एक मील को आप स्प्लिट करके ले लीजिएगा सो अपना आप एक एनर्जी फील हो जाएगा जस्ट ट्राई फॉर 1 week सो 1 week चैलेंज ले लीजिएगा एवरी वन जस्ट डू लाइक स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील स्टार्ट टू टेक स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील यू अपना आप थोड़ा सा स्टेमिना और एनर्जी फीलिंग हो जाते हैं जैसे आप बोल रहे हैं मोर और लेस ऐसा ही लेते हैं हम लोग स्मॉल मील लेते हैं बस दोपहर को 11-12 बजे फ्रूट जो आपने कहा है वो नहीं लेते दैट्स अ गुड आइडिया कि वी शुड टेक फ्रूट बिटवीन 11 एंड 12 ये चीज़ों को बताइए फ्रूट खाने के बाद लेना चाहिए या नहीं
सो इट्स डिपेंड आपके जो इवन आपके ब्रेकफास्ट की टाइम आप मान लीजिएगा आप सुबह 6 बजे उठ गया सो उसके 2 घंटे के अंदर आपके नाश्ता होना चाहिए सो इन केस यू आर बिजी इन सम काइंड ऑफ एक्टिविटी और एनीथिंग सो आपके ब्रेकफास्ट लेट हो रहे हैं फॉर एग्जाम्पल इट्स 11 o'clock हो रहे हैं सो एट दैट पर्टिकुलर टाइम पॉइंट वी कैन टेक वन फ्रूट इन द मॉर्निंग ओके डोंट स्किप एनी मील दैट्स द बेसिक थिंग कुछ भी मील स्किप नहीं करना है उसके जगह कुछ इंक्लूड कर लो कुछ हेल्दी स्नैक आपने एक फ्रूट लिया नहीं तो कुछ 1 cup ऑफ मिल्क ले लिया और बॉइल्ड चना लिया इन बिटवीन मखाना लिया 1 bowl ऑफ नट्स ले लिया ऐसा कुछ भी हेल्दी स्नैक्स इन बिटवीन रखना जरूरी है और इन द मॉर्निंग रात को सोते हुए कई लोग कहते हैं यू शुड टेक वार्म मिल्क शुड यू टेक आफ्टर दीज ऑल दीज यस यस श्योर श्योर सो दूध प्रोटीनेक्स दैट यू कैन टेक बट दूध लो फैट होना चाहिए लो फैट मिल्क होना चाहिए बिकॉज़ द कोलेस्ट्रॉल इज इन बॉर्डरलाइन काउज मिल्क काउज मिल्क इज फाइन बट उसका भी मलाई हटा दीजिएगा सो अनहेल्दी फैट इज दैट जस्ट अवॉइड दैट You can take one cup of milk. Okay, okay. I'm asking madam to ask anything. She has to give me on the thing. She is so happy. I take care. She has come for the first time, you know. I take care of him. Yes. Yeah. Okay, she has okay. Taken care. Who for the last care? 59 years, I'm taking care of him. Great. And he thanks me today that he doesn't have sugar. Because in his younger age, I took away all the sugar. I wouldn't let him have anything. I used to distribute it among the friends around there. Very good. Always a credit, you know, upbringing of children and upbringing of husband. The credit goes to the wife. First guy goes to mother, second goes to wife. So yeah. These are, my mother has gone, but the credit goes to her. If she maintains it. Okay, thank you very much. You're nice. You're welcome. Yes, sir. What is the प्रिकॉशंस लेनी चाहिए कोलेस्ट्रॉल के लिए सिर्फ जो भी हमारा जो एक्सेस ऑयली आइटम्स आप अवॉइड कर लीजिएगा उसमें ही ठीक हो जाएगा लाइक कोलेस्ट्रॉल सिर्फ हमारा जो एलडीएल जो भी वीएलडीएल जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो बैठा हुआ है तो सिंपल ऑयली एंड एक्सेस तले हुए चीजें अवॉइड कर लीजिएगा और आपके ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है देन वी हैव टू कंट्रोल द कार्बोहाइड्रेट आल्सो ओके सो ऑयल भी कम करना है कार्बोहाइड्रेट भी कम करना है इफ द ट्राइग्लिसराइड कार्बोहाइड्रेट कंसिस्ट इन हाउ मेनी थिंग्स यू नो कार्बोहाइड्रेट्स सी कार्बोहाइड्रेट सारे चीज में है बट जो अनहेल्दी कार्बोहाइड्रेट है दैट वी नीड टू अवॉइड लाइक जो मैंने बताया ना मैदा हो गया जो रिफाइंड फ्लोर्स है दैट वी हैव टू अवॉइड एंड कार्बोहाइड्रेट्स होती है स्टार्ची वेजिटेबल्स में होती है आलू जिमें गंडा रबी वो सब में भी कार्बोहाइड्रेट्स होती है एंड शुगर आइटम्स जूसेस हो गया सिंपल लाइक चीनी हो गया वो सब में भी कार्बोहाइड्रेट्स शुगर कंटेंट हाई होते हैं सो ट्राई टू रिड्यूस दैट ऑल थिंग्स मैदा जैसे वो महीने में एक बार ही तो खा सकते हैं ना चलेगा बट उसकी कॉम्बिनेशन आप अच्छा बना दीजिएगा इवन आप मैदा ले रहे हैं उसके अच्छे से आप वेजिटेबल्स भी साथ में ले लीजिएगा सो अदरवाइज इट विल मेक सम ब्लॉटिंग और डाइजेशन इश्यूज सिंपल मैदा लिया तो उसके साथ में अच्छे फाइबर भी ले लीजिएगा वाटर इंटेक भी अच्छा रख लीजिएगा थैंक यू वेरी मच ओके यू आर वेलकम या हेलो हां जी बोलिए मैडम मैं कोरोना पॉजिटिव आ गई आज रिपोर्ट में मालूम हुआ वैक्सीनेशन लेने के लिए वहां से ही गई थी मैं अच्छे से वैक्सीनेशन हो गया अब मैं पॉजिटिव आ गए मेरे लिए मैं क्या प्रिकॉशन लूं क्या कैसे करूं तुम अपने ढंग से कुछ बताओ हाँ इवन कोरोना भी पॉजिटिव है तो अच्छे से न्यूट्रिएंट्स आप लेना ही लेना है आपको कभी मतलब एपेटाइट कम होगा आपको खाना ही मतलब मन ही नहीं होगा बट कुछ ना कुछ लेना जरूरी है एंड स्टीम ले लीजिएगा 2-3 बार आप स्टीम ले लीजिएगा और अच्छा। खाने में हल्दी ले लीजिएगा खाने के अंदर हल्दी इंक्लूड कर लीजिएगा खाने के अंदर ओके और फ्रूट्स अच्छा फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का इंटेक भी बढ़ा दीजिएगा और आप कुक करके भी ले लीजिएगा ऐसे सलाद की जरूरत नहीं है वैसे मोर मतलब इन्फेक्शन होने के चांसेस ज्यादा है इवन रो फॉर्म में काढ़ा ऐड करना है काढ़ा भी ले रहे हैं काढ़ा भी हमारा और हमको भूख भी लगती खाना में अच्छे टेस्ट भी आ रहा है फीवर था फीवर काफी कम हो गया है ठीक है फिर भी आपने काढ़ा दिन में 2 times काढ़ा पीना है च्यवनप्राश लेना है 3 times लेते हैं काढ़ा हाँ जी
पैरासिटामोल ले रहे हैं। हाँ जी हाँ जी, मेडिसिन तो ले रहे हैं, च्यवनप्राश लेना है अगर आप डायबिटिक हैं तो, शुगर फ्री वाला, और रात को हल्दी वाला दूध, ये चीजें अपने डाइट में इंक्लूड कीजिएगा। रात में हम नहीं पी सकते क्योंकि हमें रात में हल्दी सूट नहीं करती, हम दिन में लेते हैं हल्दी। कोई प्रॉब्लम नहीं, दिन में ले लीजिए। हाँ हल्दी हाँ। वाला दूध लेना है आपने, और आपका दाल है, सोयाबीन है। नॉन वेज खाते हैं? नहीं नहीं नहीं। अंडा वगैरह कुछ नहीं? ठीक है, पनीर हो गया, ये चीजें थोड़ा अपनी डाइट में अभी इंक्लूड कीजिएगा। ठीक है, हाँ इस टाइम पे ये खाना है, ठंडी चीजें नहीं खानी है, और थोड़ा सा भाप वगैरह लीजिए, स्टीम लीजिए। ठीक ठीक ठीक। रश्मि जी जरा काढ़े के बारे में बताएंगी, कैसा काढ़ा? हाँ, काढ़ा बताइए कैसे बनता है। काढ़ा बनाने के लिए जैसे आप दालचीनी, आपका अदरक, तुलसी के पत्ते और आपका मेथी दाना, अजवाइन, इन सबको पानी में डाल के, चाहे तो आप रात को इन चीजों को सोक करके रख लीजिए वाटर में, या फिर आप मॉर्निंग में जब भी आप उसे बॉईल करते हैं, जैसे हम टी बॉईल करते हैं, अगर आपने 2 गिलास पानी लिया है तो वो अच्छे से बॉईल होने के बाद वो हाफ हो जाए, यानी कि 1 गिलास रह जाए, तो वो आपका काढ़ा तैयार हो गया। तो आप इस फॉर्म में ले सकते हैं, और डायबिटिक नहीं है थोड़ा सा उसमें हनी भी ऐड कर सकते हैं, शहद ऐड कर सकते हैं, अगर आपको शुगर लेवल आपका कंट्रोल में है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो काढ़ा बहुत जरूरी है इस टाइम पे, हमें अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, कोविड ने जो आपका सेकेंड वेव जो आया है उस चीज से बचने के लिए, ताकि हमें अगर जैसा आंटी का पॉजिटिव आया भी है, लेकिन आंटी कह रही है उनको भूख पूरी लग रही है और मुंह का टेस्ट भी पूरा बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हाँ। थोड़े से सिम्टम्स चेंज हो रहे हैं, तो इस टाइम पे हमें अंदर से स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। तो काढ़ा जरूरी है, 2 टाइम आप कोशिश करें कि काढ़ा जरूर पिए। तो उसमें अजवाइन, मेथी दाना, दालचीनी, आपका काली मिर्च भी थोड़ी सी ऐड कर सकते हैं, आपका हल्दी, रॉ हल्दी जो मार्केट में मिलती है वो भी ऐड कर सकते हैं उसमें। ये सब चीजों को बॉइल करने के बाद आप उसको चाय की तरह, जैसे हम सिप करके चाय पीते हैं उतनी ही गर्म होनी चाहिए, वो आप अपने हाँ उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। रश्मि जी, रॉ हल्दी जो कच्ची हल्दी, उसको कद्दूकस करके शीशे में कितने दिन तक स्टोर कर सकते हैं, क्या फ्रीजर में रखें उसको? आंटी कद्दूकस करके मत रखिए, रॉ हल्दी फ्रिज में खराब नहीं होती। अगर आपने रॉ हल्दी ली है वो फ्रिज में आप ऐसे ही रख दीजिए, जब आपने बनाना है, काढ़ा बनाना है या टर्मरिक मिल्क बनाना है, तो उसी समय डायरेक्ट जैसे हम अदरक कद्दूकस करते हैं या अदरक डालते हैं उसमें, वैसे ही वो आपने हल्दी यूज करनी है उसको। कद्दूकस सूख गई थी बिल्कुल, नहीं नहीं नहीं, हल्दी तो फ्रिज में आपके सूखती नहीं, काफी दिन तक वो चल जाती है, अगर सूख भी गई है। एक मिनट रश्मि जी। हाँ जी हाँ जी आंटी। हाँ, ये बार बार करना तो एक तो हाथ खराब होते हैं और काफी डिफिकल्ट सा लगता है, आलस भी आता है उसमें, तो मैं तो इसको कद्दूकस करके ना छोटे वाले बहुत बारीक वाला तो छोटे छोटे डब्बे में फ्रीज कर देती हूँ, तो वो ठीक है। तो आप तो कर सकते, एक डब्बी निकालते हैं वो खत्म होती है तो दूसरे निकाल ली। अच्छा, ऐसे तो एक ही बार हाथ गंदे हुए हो। अच्छा वो कर ठीक, ये ठीक रहेगा? नहीं वो कर सकते हैं आंटी, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन वो ज्यादा दिन तक हम स्टोर नहीं कर सकते अगर हमने कद्दूकस करके रखा हुआ है, क्योंकि जो उसके बाहर की, जब हम कद्दूकस करके रखते हैं तो उसके बाहर की स्किन जो है वो हट गई, और कोई भी चीज, चाहे हमारा अदरक है, चाहे हमारा टर्मरिक का कोई भी चीज है, तो ये सारी चीजों को जो उसकी स्किन है बाहर का जो ब्राउन कलर का उसमें कवर सा, वो उसे प्रोटेक्ट करता है, वो उसे बचाता है जल्दी खराब होने से। इसीलिए मैं आपको कह रही थी कि अगर जैसे आजकल तो मार्केट में इजिली अवेलेबल है और सस्ती भी हो रही है, तो आप ला के फ्रिज, अगर आपको लगता है कि बार बार हाथ खराब हो रहा है या यूज करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आपने 1 वीक के लिए या 4-5 दिन के लिए एक बॉक्स में रख लिया कद्दूकस करके, उससे ज्यादा मत रखिएगा। ये नहीं कि आपने एक साथ बहुत सारा बड़ा बॉक्स कद्दूकस करके रख लिया। फ्रीजर में कुछ होता तो नहीं है, मैं तो रखती रहती हूं। रश्मि जी ये फ्रिज में रखी हुई है 10 दिन से। आइस ना बना के रखते हैं रश्मि जी? हाँ जी हाँ जी सर, फ्रीजर में ऐसे छोटी छोटी डब्बियों में रखते हैं। एक सेकंड सर, मुझे आपका स्क्रीन नहीं दिख रहा। आईपैड, आईपैड में हूँ, आईपैड लिखा हुआ। ये हमेशा तो हो जाती है। ये देखिए। ऐसा तो खराब नहीं होती मालूम है वो तो। अच्छा नहीं तो फिर आप रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 10-15 दिन रखने में कोई दिक्कत नहीं है, बाकी अगर फ्रेश भी करें तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ इस टाइम पे अपने चाहे हम कितने भी स्ट्रांग हो, कोई भी है, लेकिन ये सब चीजें अपनी डाइट में इंक्लूड करना है हमें। तो इस कच्ची हल्दी को सब्जी में भी डाल, अभी भी मैं कर रही हूँ यहाँ बैठ के, टाइम यूटिलाइज करूँ।
अभी भी मैं ये कर रही हूं। हां जी हां जी, वो मुझे आपके हाथों से दिखा। दाल में भी डालते हैं। रश्मि जी। हां जी सर। हां जी, ये जो रात को दूध के लिए कहते हैं ना, इसकी जगह मदर डेयरी की आइसक्रीम खा सकते हैं? आइसक्रीम नहीं खा सकते। और इस टाइम तो मैं आइसक्रीम के लिए बोलूंगी भी नहीं, क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है। अभी आज गर्मी है, कल परसों तक मौसम में थोड़ा सी ठंडक आ गई थी, चेंज हो रहा है। मतलब रोज कभी गर्मी आ रही है, कभी बाहर बारिश अचानक से आंधी आ जा रही है, कभी बारिश का मौसम हो जा रहा है। तो ये वेदर चेंज हो रहा है। इस टाइम पे अगर हम फ्रिज का ठंडा पानी, आइसक्रीम कुछ भी खाते हैं तो बहुत जल्दी कोल्ड कफ होने के चांसेस होते हैं। तो इस टाइम पे हमें अपने आप को वैसे भी बचाना है, क्योंकि सब परेशान है, कोविड ने सबको दुखी किया हुआ है। तो इस टाइम पे हम, मैं नहीं आपको एडवाइस करूंगी। हाँ, अगर नॉर्मल, अगर कोविड नहीं होता तो ये आपका अप्रैल मई जून का टाइम होता, तो मैं खुद आपको रेसिपी बताती, अंकल ऐसे आइसक्रीम बना के खाइए, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को बताया भी था, बनाना आइसक्रीम सिखाई थी और कस्टर्ड भी बताया था एक बार, बहुत सारी चीजें मैंने बताई थी जो रेसिपी आप लोगों को शेयर। लेकिन अभी मैं नहीं बोलूंगी। हाँ, मई में कह रहे हैं कि थोड़ा सा कोविड के कम हो जाएगा इसका असर, तो उसके बाद फिर हम आइसक्रीम भी खाएंगे अंकल, लेकिन अभी नहीं। तो ठीक है, आप याद रखना, जब भी स्टार्ट करते हो मेरे को बता देना। हाँ, वही मैं कह रही हूँ, मई में जैसी कोविड के केसेस कम होंगे और सब कुछ ठीक होगा पहले की तरह, तो फिर मैं आपको खुद बोलूंगी कि अंकल आइसक्रीम खाएंगे आज, ठीक है? हाँ, जून में तो खा सकते हैं ना, बची हुई है उसको खत्म कर दूं। जो बची हुई है वो आपने दिन के टाइम खानी है, रात को नहीं खानी है। हाँ जी, तो इस टाइम पे प्लीज काढ़ा, हल्दी वाला दूध और आपका सीजनल फ्रूट्स, जो भी सीजनल फ्रूट्स, जैसे आजकल वाटरमेलन मस्कमेलन वगैरह का सीजन चल रहा है, वो अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए। फ्रूट्स खाइए जितने खा सकते हैं, वाटरमेलन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, डायबिटिक भी खा सकते हैं। तो अभी हमें अपने को अंदर से स्ट्रॉन्ग करना बहुत जरूरी है, तो ये चीजें थोड़ा सा डाइट में इंक्लूड कीजिए। रश्मि, खीरा काट के रख सकते हैं? Is it okay कि वो भी खराब हो जाता है? Because the skin is removed of the cucumber. खीरा काट के जैसे? खीरा काट के मतलब कितने दिन के लिए आंटी? मेड हमारी सैलेड बनाती है, तो बड़ा क्या है? दो तीन दिन के लिए। दो तीन दिन के लिए तो नहीं खा सकते आंटी। कोई भी सैलेड जो भी हम, अगर हम आपको मैंने पहले भी बताया था कि हम रेस्टोरेंट में भी जाते हैं या बाहर कहीं शादी वगैरह पार्टी में कहीं जाते हैं, तो कटा हुआ जो सैलेड होता है वो हमें नहीं खाना चाहिए। तो सैलेड खीरा अगर आप काट खा भी रहे हैं तो एक दिन तक आप खा सकते हैं, लेकिन उसको दो तीन दिन तक हम नहीं खा सकते हैं। कोई भी चीज होती है, हमारे चाहे आप फ्रिज में भी रखें, चाहे किसी में भी रखें, लेकिन जो उसकी नेचुरल वो जो भी न्यूट्रिएंट होते हैं उसके, या वो डिसॉल्व होने शुरू हो जाते हैं अगर हम काट के दो तीन दिन तक फ्रिज में रख देंगे। इसीलिए हाँ, तो खीरा दो तीन दिन तक फ्रिज में मत रखिए, वो तो आप फ्रेश ही काट के खाएं तो ज्यादा बेटर है। और ये कुछ छोटी छोटी सी चीजें, चलो हल्दी मैं मानती हूँ कि जितनी बार हम रॉ हल्दी को यूज करते हैं तो हाथ गंद पीले हो जाते हैं, तो या वो प्रॉब्लम होती है, लेकिन खीरा वगैरह प्लीज, अगर हम आजकल हमारी फिजिकल एक्टिविटी नहीं हो रही है, हम वॉक करने नहीं जा रहे हैं, एक्सरसाइज कुछ नहीं कर रहे हैं घर में, तो ये बेसिक छोटी चीजें हम जब करते हैं, हाथ की मूवमेंट होती है, तो ये हमें खुद ही करने हैं, ठीक है? नहीं, की बात नहीं कर रही मैं, पहले बिफोर लिटिल टाइम बिफोर अर्लियर टू दिस, आजकल तो आजकल तो मेडी नहीं। हाँ, तो खीरा ऐसे नहीं, खीरा काट के ज्यादा दिन तक नहीं रखना, क्योंकि सैलेड जो होता है वो हम ज्यादा दिन तक नहीं उसे मतलब यूज कर सकते। हाँ जी, टमाटो भी आल्सो लाइक दैट, टमाटो भी, खीरा भी, आपका जो भी अनियन वगैरह कुछ भी आप यूज करते हैं तो फ्रेश ही करें, जो सैलेड के लिए यूज कर रहे हैं। हाँ, और अगर आप वेजिटेबल बनाने के लिए यूज कर रहे हैं तो हम यूज कर सकते हैं, कट करके रखा हुआ है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ जी, तो थैंक यू सो मच बिनुजा। हाँ, कुछ क्वेश्चन और है फॉर मी? हाँ बिनुजा जी, आपको कैसा लगा? ये बड़ा यंग ग्रुप है। बहुत अच्छा लग रहा है। सो सी, थोड़ा सा इवन स्ट्रेस फ्री हो गया, आई कैन से दैट, स्ट्रेस फ्री हो गया। थोड़ा हिंदी भी बोलो करो, समझे, सीखो थोड़ा हिंदी। आंटी आज फर्स्ट डे है ना, हाँ इसलिए आप धीरे धीरे एक्सपर्ट हो जाएंगे। यू रॉक्ड इट, हिंदी अच्छी बोल रही हो, सही है।
ग्रामर मिस्टेक है आई नो, हिंदी में बहुत सारा ग्रामर मिस्टेक है मुझे। केरला वाली हिंदी है, केरला वाली हिंदी है राइट। हिंदी पिक्चर देखते हैं आप? हिंदी पिक्चर हाँ वेरी रेयर, ऐसे तो फ्रीक्वेंसी नहीं है, वेरी रेयर। अरे केरला के लोग तो बहुत देखते हैं भाई। अरे बात नहीं, ये तो बोलती बहुत प्यारा है ना हिंदी, लेकिन हम कह रहे हैं थोड़ा और हिंदी बोलो। अगर ये बॉलीवुड की पिक्चर देखनी शुरू कर दे इसकी हिंदी इंप्रूव हो जाएगी। प्लेन रोस्ट कर सकते हैं, नमक डाल के नहीं। व्हेन बाहर से भी जो रोस्टेड मिलता है दैट डोंट फोकस फॉर दैट, सो घर पे जो ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा नॉर्मल तवा पे थोड़ा सा गर्म करके वैसे चलेगा। रोस्ट करने से उनका टेस्ट अदरवाइज कच्चे तो खाने में नहीं चाहिए ना, क्या चीज कच्चे तो नहीं खाने चाहिए। हाँ ऐसा कुछ नहीं है, रो भी ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, बट फ्रेश होना चाहिए। खा सकते हैं कच्चा खाने में कोई हर्ज नहीं है, कच्चा खा सकते हैं, रोस्ट करने से थोड़ा सा उनका टेस्ट अच्छा हो जाता है, मेन चीज ये है। तो हम नॉर्थ में बिना रोस्ट के तो खाया नहीं जाता ना, नॉर्थ में कहाँ खाते हैं। मैं वही कह रही हूँ, हम लोगों फ्लैक्स सीड को अगर भून के नहीं खाते तो कोई उसका कोई चीज होती है जो स्प्लिट नहीं होती और फायदा नहीं होता उतना। वो फ्लैक्स सीड पानी में भिगो के रख लीजिएगा सो अच्छे से वही सॉफ्ट हो जाएगा। कुछ भी इवन सैलड्स में डालना है और फ्रूट कस्टर्ड में डालना है तो इसके अंदर डाल सकते हैं, आप सोक कर लीजिएगा। वो तो चिया सीड फ्लैक्स सीड भी सोक कर ले। हाँ हाँ कर लीजिएगा, फूल जाते हैं वो तो लक्स ऑफ वाटर। चिया सीड फूलते हैं ना, फ्लैक्स सीड तो नहीं फूलते। चिया सीड्स भी हैं, चिया सीड फूलते हैं। एनीथिंग एल्स? आपने कुछ नहीं बताया साउथ फूड के बारे में, इडली डोसा ये कब खाना चाहिए? कभी भी ले लीजिएगा, अच्छा होती है, फर्मेंटेड है तो इन अच्छा डाइजेशन भी हो जाता है। मैं तो वही खाती हूं। नेक्स्ट सेशन में बताएंगे मिनूजा। हां नेक्स्ट सेशन में बताइएगा इसका। डिनर में लेने में दिक्कत तो नहीं है ना, डोसा बहुत बना है हम लोग तो अपन खाते हैं ना केरला में, हम तो 30 साल से खा रहे हैं, 30 इयर्स हम बहुत खाते हैं, काफी बनाते हैं घर में। खाने में दिक्कत तो नहीं है ना, रात को डोसा उत्पम वगैरह हम रात को ज्यादा खाते हैं, कोई बात नहीं ना, कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिएगा एनी टाइम ले लो ब्रेकफास्ट में। हम लोग तो ब्रेकफास्ट में बनाते हैं ना, अपन बनाते हैं, कैसे पता है? वैसे तो ओनली केरलीज को नो, मैं रह चुका हूं। नहीं बहुत अच्छा, हम बहुत बनाते हैं, अपने टेस्टी होते हैं। 4 साल रहा हूं केरला कोचीन में। अच्छा अच्छा तो इसलिए अपम पता है, अपम तो मोस्टली अपम एंड स्टू, अपम एंड स्टू, यस यस यस, इडी अपम स्टू, यस यस। आई वाज इन कोचीन शिपयार्ड 4 इयर। ओके दैट्स व्हाई यू ऑल नो द केरला रेसिपी, गॉड्स ओन कंट्री, गॉड्स ओन कंट्री डेफिनेटली। ओके मिसेस अरोड़ा वांट्स टू आस्क यू सम क्वेश्चन। ड्राफ्ट जो होते हैं दे हैव अ वेरी गुड फूड वैल्यू। Which, what is, क्या है? Drumstick. Drumstick, yes, yes, definitely. You can cook it in any dal or anything. Definitely. वो normal boil करके उसकी उसके साथ में थोड़ा सा आलू भी normal fry करके भी ले सकते हैं। तो sorting type, not deep fry, थोड़ा sorting करके ले सकते हैं। Sorting type का sugar control करने में बहुत helpful है वो आपके। Like a curry. I prepare a soup. हम बहुत बनाते हैं ड्रमस्टिक को आलू में, आलू के साथ मिक्स करके वाला, जैसे ड्रम जैसे मटर आलू। आई प्रिपेयर अ सूप, आई प्रिपेयर अ सूप ड्रमस्टिक। विनोजा क्या विनोजा, ड्रमस्टिक कभी-कभी कड़वा सा भी होता है? हां वो सीजन वाइज होती है, आप भी जो सीजन में आ रहे हैं वो अच्छा आ रहे हैं, वो कुछ सीजन में थोड़ा सा कड़वा होती है। 1 मंथ पहले बनाना एकदम कड़वा, एकदम कड़वा। हाँ नेक्स्ट टाइम से तो अभी एयरपोर्ट लास्ट में ऐसे ही ले लीजिएगा, उसे जो स्टार्टिंग में जो आते हैं दैट नॉट हेल्दी आल्सो, जो कड़वा जो होती है दैट बहुत कड़वा था। हाँ सो उसके बाद जो अभी जो आ रहे हैं दैट्स गुड। अभी का ले लीजिए रसम, रसम इज लाइक अ सूप ओनली। यस यस डेफिनेटली। सो इवन इट्स मेड आउट ऑफ एनी तुअर की दाल और एनी अदर दाल।
दाल उसमें टमाटर भी डाल सकते हैं और लाइक धनिया भी डाल सकते हैं, ऐसे थोड़ा से सूप जैसे बना दीजिए, इमली भी डाल सकते हैं उसके अंदर। कोल्ड में अच्छा रहता है, कोल्ड में अच्छा रहता है, कोल्ड भी ट्राई करा आप, सर्दी होता है। और सांभर में डाल के भी तो खा सकते हैं, सांभर में, यस यस यस, सांभर में तो जाता ही है, बट सांभर हां बिल्कुल, इट इज गुड फॉर बोन, ड्रमस्टिक इज गुड फॉर बोन, इवन जो ड्रमस्टिक का जो पेड़ होता है ना, जो उसका ट्री है, उसके जो पत्ते हैं, दैट इज आल्सो वेरी हेल्दी, यस यस, इसमें भी आयरन कंटेंट अच्छा होती है, लाइक हमारा नॉर्मल स्पिनच, उसके पत्ते पता अच्छा होता था, पूरा उसका पराठे बनाते हैं, कुछ भी ना, हाँ हाँ यस, सूप भी चलेगा, दाल में डाल सकते हैं। सो एनी एनीथिंग एल्स, व्हाट अबाउट करी लीव्स, करी लीव में अच्छा न्यूट्रिएंट्स है, उसमें हेल्थ के लिए, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने के लिए भी और बीपी कंट्रोल करने के लिए भी करी लीव बहुत हेल्पफुल है, एंड इम्यूनिटी भी बढ़ाती है, फुल ऑफ कैल्शियम, फुल ऑफ कैल्शियम, या सो आप थोड़ी सी बटर मिल्क, बटर मिल्क बनाते हैं उसमें पीस के डाल दीजिए, फ्रेश करी लीफ है तो दैट इज वेरी हेल्दी, क्या डाल दीजिए, बटर मिल्क के अंदर करी लीफ, करी पत्ता, करी लीफ, हां तो धनिया की चटनी में भी डाल देते हैं, धनिया करी लीव्स का चटनी में, ड्रम स्टिक्स आर वेरी गुड फॉर इम्यून सिस्टम, यस यस, गुड फॉर बोन्स ऑल्सो, हाँ जी हाँ जी, बोन के लिए भी अच्छी है।